हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम बच्चों को लेकर के कुछ चर्चा करेंगे। जैसे बदलते मौसम में बच्चों को सर्दी, खांसी, जुकाम इत्यादि समस्या हो जाती हैं, तो उसी बिंदु को लेकर के हम इस वीडियो के अंतर्गत चर्चा करेंगे। दोस्तों, वीडियो अंत तक पूरा ज़रूर देखिएगा, तभी पूरी बात समझ में आएगी। हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लेना और दोस्तों के साथ शेयर करना और लाइक करना। चलिए दोस्तों, आपका समय ना लेते हुए मेन बिंदु पर बात करते हैं कि बच्चों को कैसे, जो बच्चे 5 साल के उम्र के अंदर हैं, उनका कैसे बदलते मौसम में खान-पान रखें और किस तरह से उनको अपने व्यवस्था अनुसार रखें कि उनको सर्दी, खांसी, जुकाम इत्यादि की समस्या ना हो। पहली चीज़, बच्चों को फुल बाँह के कपड़ा पहनाएं, पूरे कपड़ा, ताकि उनको मच्छर ना काटने पाएँ। और खान-पीन में उनका यह ध्यान रखें, जो 5 साल के अंदर बच्चे हैं, बाहर की कोई चीज़ ना खिलाएं, फ्रूट इत्यादि कोई चीज़ ना दें। जो कि बाहर से लाएं, जैसे केला, सेब, इस तरह से कोई चीज़ लाएं तो खिला सकते हैं, लेकिन उसको अच्छी तरह से धुल करके। और सेब देना है तो उसका छिलका हटा करके तब दें। और घर का खाना बना ज़्यादातर खिलाएं, जैसे दलिया, रोटी और दाल का जूस, चावल, खिचड़ी इत्यादि बच्चों को दे सकते हैं। अपाच्य भोजन ना दें, ऐसा भोजन दें बच्चों को जो आसानी से बच्चे पचा सकें, पच जाए। इस तरह से बच्चों को खिलाएं, तभी बच्चों का स्वास्थ्य ठीक रहेगा। पानी गर्म कर लें, सही से उबल जाए, उसको ठंडा करके बच्चों को दें, ताकि बच्चे की इम्यूनिटी सिस्टम बढ़ जाए, वो जल्दी बीमार ना पड़े। ऐसी घर में किसी की है यदि, तो एसी का प्रयोग कम से कम करें। बदलते मौसम में बच्चों को पूरी बाहों के कपड़े पहनाएं। फास्ट फूड और पैकेट बंद खाद्य पदार्थों से बच्चों को दूर रखें। घर में पौष्टिक चीज़ों जैसे दलिया, खीर, रोटी आदि बच्चों को दें। बदलते मौसम में च्यवनप्राश को नियमित जीवन शैली का हिस्सा बनाएं। बच्चों को एक-एक चम्मच च्यवनप्राश सुबह-शाम दें। बच्चों की इम्यूनिटी अच्छी रहेगी, बच्चे बीमार नहीं होंगे। इसी के अंत तक बच्चों का ख्याल रखें। इसी चर्चा के साथ वीडियो का अंत होता है। नमस्कार दोस्तों।